जय श्री गणेशाय नमः। हे भगवान सद्बुद्धि देव, हे श्री सरस्वती माता सद्बुद्धि देव, हे श्री शंकर भगवान सदा सद्बुद्धि देव, हे श्री रामचंद्र जी आपके चरणों में रहे, हे श्री बालाजी आप सदा ध्यान ज्ञान सद्बुद्धि दें। जय हो भगवान सदा मैं जो भी इसमें गलती टूटी होगी आगे जाकर सुधार और क्षमा करो भगवान। जय हो श्री रामानुज की जय। करो जड़ चेतन गुण दोष विवश कीनो करो कतार, संत हंस गुण गही पर परिहर बरि विकार, लखन सिया रामचंद्र की जय। विधाता ने जड़ चेतन विश्व को गुण दोषमयी रचा है, किंतु क्षमता रूपी हंस दोष रूपी जल को छोड़कर गुण रूपी दूध को ही ग्रहण करते हैं। अब विवेक अब दे विधाता, तब तजि दोष गुणहु मनुराता, काल शुभाल करम वरियाई, भलऊ प्रकाट बस चुकई भलाई। विधाता जब प्रकार का हंस सा विवेक देते हैं, तब दोनों को छोड़कर मन गुणों में अनुभक्त होता है। काल स्वभाव और कर्म प्रभाव से भले लोग साधु भी माया के वश में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। सोही सुदे हरिजन जिमिले ही, दखल दोष विमल जसुदेही, कलहु करे भल पाई सुसंगहु, मिटय न मलन सुभाष अभंगो। भगवान के भक्त जैसे उस चूक को सुधार लेते हैं और दुख दोषों को मिटाकर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी भंग न होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता। लखई सुबेश जंग बचु जेहू, बेश प्रताप पूज्य तेहू, उरहे अंत न होय विबाहु, काल नेम जिम रावण राहु। जो वेशधारी ढंग है, उनके भी इच्छा साधु सा वेश बनाए देखकर भेष के प्रताप से जगत पूजता है, परंतु एक न एक दिन वे चौड़े आ जाते ही हैं। अंत तक उनका कष्ट कपट नहीं निभाता, जैसे कालनेमी रावण और राहु का हाल हुआ है। यहु कुबे सुसाधु सन माना, जिमि जंग जाम बंत हनुमाना, हानि को संगत लाऊ, को लहु भेद विवित सब काहू। बुरा वेश बनाकर लेने पर भी साधु का सम्मान ही होता है, जैसे जगत में जगदम्बान जामबान और हनुमान जी का हुआ बुरे संग से हानि और अच्छे संग से लाभ होता है। यह लोक और वेद में है और सभी लोग इसको जानते हैं। गगन चढ़ऊ रज पवन प्रसंगा, कीचह मिलय नीच जल संगा, साधु असाधु सदन सुकुसारी, सुमरहि राम देहु गरिगारी। पवन के संग से धूल आकाश पर चढ़ जाती है और वही नीच नीच की ओर बहने वाले जल के संग से कीचड़ मिल जाती है। साधु घर के तोता मैना राम राम सुमरते हैं और साधु को घर के तोता मैना गिन गिन कर गालियां देते हैं। धूम सुगंधित करही को हो, लेखहु पुराण पूंज मसी सोहू, जो जल अनल अनिल संगाता, होई जलद जग जीवन दाता। कुसंगत के कारण धुआं
गले कहलाता है। वही धुआं कुसंग से सुंदर स्याही होकर पुराण लिखने के काम आता है, और वही धुआं जल अग्नि और पवन के संग से बादल होकर जगत को जीवन देने वाला बन जाता है। दोहु गिरहु बिसे जल जल पवन पटो पारऊ कुज संजोग होई कुतुम्ब सुतम सिय रामा जग लखी सुचल लोग सिय रामा। ग्रहण, औषधि, जलवायु और वस्त्र ये सब कुसंग और सुसंग पाकर संसार में बुरे और भले पदार्थ हो जाते हैं। चतुर एवं विचारशील पुरुष ही इस बात को जान पाते हैं। समहु प्रकाश ताम पख जाहू राम वेद बिन किरे कीनहु समी शोषक पोषक मुनि समझाहू जग जस अपजस कीन सिय राम। महीने के दोनों पखवारों में उजियाला और अंधेरा समान ही रहता है, परंतु विधाता ने इनके नाम भेद कर दिए हैं। एक का नाम शुक्ल और दूसरे का नाम कृष्ण पक्ष रख दिया है। एक को चंद्रमा का बढ़ने वाला और दूसरे को उसका घटने वाला समझकर जगत में एक को सुयश और दूसरे को अपयश दे दिया जाता है। जड़ चेतन जप जीप जगत सकल राम महि जान बंदौ सबके पद कमल सदा जो जुग पान लखन सिया राम चंद्र की जय। जगत में जितने जड़ और चेतन जीव हैं सबको राममय जानकर मैं उन सबके चरण कमलों की सदा दोनों हाथ जोड़कर वंदना करता हूँ। देव दनुज नर नाग खग प्रेत पितर गंधर्व बंधु किन्नर रज विचर कृपा करो अब सर्व जान लखन सिया राम चंद्र की जय। पवन सुत हनुमान की जय। देवता, चैत्य, मनुष्य, नाग, पक्षी, प्रेत, पितर, गंधर्व, किन्नर और निशाचर सबको मैं प्रणाम करता हूँ। अब सब मुझ पर कृपा कीजिए। आकर 4,84,000 जीव जाति जीव जल थल नभवासी सिय राम मैं सब जग जानी करऊं प्रणाम जोग जुग पानी। 84 लाख योनियों 4 प्रकार के स्वजय अखंड वज्र जरायुध जीव जल पृथ्वी और आकाश में रहते हैं, उन सबके पूरे भरे हुए इस सारे जगत में श्री सीताराम मैं जानकर मैं दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ। जान कृपा कर के करे मोहू सब मिल करऊं छाड़ छल छोहू निज बुद्धि बल भरोस मोह नाही तात विनय करऊं सब पाही। मुझको अपना दास जानकर कृपा खान आप सब लोग मिलकर छल छोड़कर कृपा कीजिए। मुझे अपने बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इसलिए मैं आपसे विनती करता हूँ। कराहु चरहु रघुपति गुण गाहा लघुमति मोह चरत अबुआहा सूह न एकहु अंग उपाजो मन मति रंग मनोरथ राऊ। मैं श्री रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करना चाहता हूँ, परंतु मेरी बुद्धि छोटी है और श्री राम जी का चरित्र अर्थात है। इसके लिए मुझे उपाय का एक भी अंग अर्थात कुछ लेश मात्र भी उपाय नहीं सूझता। मेरे मन और बुद्धि कंगाल है, किंतु मनोरथ राजा है।
मति अति नीच ऊंच रचिया छी, चहे अचहे जग जो रहु न छाती। जमहि सजन मोह ढिठाई, सुनि हई बल बच्चन मनुलाई। मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीची है और चाह बड़ी ऊंची है। चाह तो अमृत पाने की है, पर जगत में जुड़ती छाछ भी नहीं। सज्जन मेरी ठिठाई को समझ क्षमा करें और मेरे बालचनों को मन लगाकर प्रेम पूर्वक सुनेंगे। जेहू बालक कहे तो तरी बाता, सुनहि मुदय मन पितु अरु माता। हसै हई कूट कुट विचारी, जे पर दूषण भूषण धारी। जैसे बालक जब तोतले वचन बोलता है तो उनके माता पिता उन्हें प्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु क्रूर कुटिल और बुरे विचार वाले लोग को दूसरों के दोषों को भूषण रूप से में धारण किए रहते हैं, अर्थात जिन्हें पराये दोष ही प्यारे लगते हैं, हंसेंगे। निज कबित लेहि लागन अनीका, सरस होय अथवा अति फीका। जहि पर भानिति सुनत हर्षाई, तेह बर पुरुष बहुत जगु नाही। रसीली हो या अत्यंत फीकी, अपनी कविता किसे अच्छी नहीं लगती, किंतु जो दूसरों की रचनाओं को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत कम नहीं होते हैं, बहुत कम नहीं होते हैं। जग बहु नर सरी समु भाई, जेह जन बड़ी बड़े जलु पाई। सज्जन सुकृत सिंधि सम होई, देखे पूर्व विधि बारहु जोही। हे भाई, जगत में तालाबों और नदियों के समान मनुष्य ही अधिक है, जो जल पाकर अपनी ही बाढ़ से बढ़ते हैं, अर्थात अपनी ही उत्पत्ति से प्रसन्न होते हैं। समुद्र सा तो कोई एक विरला ही सज्जन होता है, जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर दूसरों का उत्कृष्ट देखकर उमड़ पड़ता है। भाग छोट अभुलाष सिया रामा, करऊं एक विस्तार सिया रामा। पैरऊं सुख सुनि सुजन सिया रामा, सब खल करहि उपवास सिया रामा। मेरा भाग्य छोटा है और इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है कि इसे सुनकर सज्जन सभी सुख पावेंगे और सृष्ट दुष्ट हंसी उड़ावेंगे। खल परिहास होई हित मोरा, काक कहत कल कंठ कटोरा। हंसहि बांक दादुर चातुकाही, हंसहि मलन खल विमल बत काही। किंतु दुष्टों के हंसने से मेरा हित ही होगा। मधुर कंठ वाली कोयल कौए को कठोर ही कहा करते हैं, जैसे बगुला हंस को और मेढक पपीहे को हंसते हैं, वैसे ही मलिन मन वाले दुष्ट निर्मल वाणी वाले पर हंसते हैं। कब तेरा सतना राम पद नेई, तेन कहूँ सुखद हास रस वेहू। भाषा बनीति भोए मति मोरी, हंसहु जोग हंसे नरि खोही। जो ना तो कविता के रसिक हैं और ना जिनका श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम है, उनके लिए भी यह कविता सुखद हास्य का काम देगी। प्रथम तो यह भाषा रचना है, दूसरे मेरी बुद्धि भोली है, इससे यह हंसने के योग्य ही है। हंसने से उन्हें कोई दोष नहीं है। प्रभु पद प्रीत न सामुझने की, जिन्ह कथा सुन लगहि न फीकी।
हरिहर पद रति मति न कुतुर कोई, तेने कहूँ मधुर कथा रघुबर की। जिन्हें ना तो प्रभु के चरणों में प्रेम है और ना ही अच्छी समझ है, उनको यह कथा सुनने में भी फीकी लगेगी। जिनकी श्री हरि भगवान विष्णु और श्री हरि भगवान शिव के चरणों में प्रीति है और जिनकी बुद्धि कुतर्क करने वाली नहीं है, जो श्री हरि में हर में वेद की या ऊंची नीची की कल्पना नहीं करते, उनके श्री रघुनाथ जी की कृपा यह कथा मीठी लगेगी। राम भक्त भूते जम जाने, सुनहि सुजन सराह सुबानी। कभी न हो नाहि बचन प्रभुनु, सकल कला सब विद्या दीनु। सज्जन गण इस कथा को अपने जी में श्री राम जी की भक्ति से भूषित जाकर सुंदर वाणी से सराहना करते हुए सुनेंगे। मैं ना तो कवि हूँ और ना वाचाल नाम से ही कुशल हूँ। मैं तो सब कलाओं तथा सब विद्याओं से रहित हूँ। आखर अथक अलंकृत नाना, चंद्र प्रबल अनेक विधाना। भाव भेद रस भेद अपारा, कबिस दोष गुण विदित प्रकारा। नाना प्रकार के अक्षय अर्थ और अलंकार, अनेक प्रकार की छंद रचनाएं, भाव और रस को आभार भेद हैं। कविताएं भांति भांति के गुण दोष होते हैं। कवित विवेक एक नहीं मोरे, सत्य कहूँ लिखित कागज कोरे। जिनमें काव्य संबंधी एक भी बात का ज्ञान मुझसे नहीं है, यह मैं कोरे कागज पर लिखकर शपथ पूर्वक सत्य कहता हूँ। बनत मोह गुण सब गुण रह सिया रामा, विषम विदेत गुण सिया रामा। सो विचार सुन मुनि सिया रामा, सुमित जिमेन विमल विवेक सिया रामा। मेरी रचना सब गुणों में रहत है। इसमें बस जगत प्रसिद्ध एक गुण है, जिसके विचार कर अच्छी बुद्धि वाले पुरुष जिनके निर्मल ज्ञान से मुझको सुनेंगे। बोलो श्री रामचंद्र भगवान की जय, सियापति लखन भगवान की जय, श्री रामचंद्र की जय, भगवान सब रक्षक नाथ की जय, श्री रामानुज।